सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज वेडनेसडे है और मौसम बहुत सुहाना है। मतलब कल तो इतनी बारिश हुई थी ना, आज तो नहीं हो रही है बट मौसम बना हुआ है, पानी गिर सकता है कभी भी। जब ऐसा मौसम हो तो घूमने जाने की सिर्फ एक ही जगह रहती है, सिर्फ वाटरफॉल जाओ घूमने। तो आज हम लोग भी वाटरफॉल जा रहे हैं और अभी मैं बैतूल में हूँ, मेरे घर में। तो वाटरफॉल जाएंगे जो बैतूल के बहुत ही टॉप वाटरफॉल है। हम 2 वाटरफॉल जाने वाले हैं आज, बहुत ही अच्छे वाटरफॉल है दोनों यहाँ से बैतूल से अराउंड 12-13 किलोमीटर है दोनों वाटरफॉल, मतलब ज़्यादा दूर और एक ही रोड पे। खेड़ी सावली गढ़ है बैतूल से 11 किलोमीटर दूर, वहीं पे दोनों वाटरफॉल से हो रहा है। टाइम अभी 10:40 हो रहा है, लाखन भी आने वाला है। सो गुड मॉर्निंग गाइज, दिस इज़ आकाश डी धुर्वे एंड दिस इज़ माई यूट्यूब चैनल आकाश डी धुर्वे। सो बने रहो, बताता हूँ क्या है सीन। हम सब देखेंगे वो वाटरफॉल। हम निकलते हैं जब तो पहुँच पाएंगे जल्दी। सो लाखन आ चुका है। ये एक्चुअल हुआ क्या था, इसका क्लच टूट गया था याली गाड़ी का, तो ये सुधरवाने गया था। तो अभी हम जा रहे हैं। जस्ट हम अभी खेड़ी से थोड़े से आगे आए हैं और इसके आगे आने के बाद जस्ट यहाँ से मुड़ना पड़ता है। ये याली रोड है, जो याली रोड है यहाँ से मुड़ना पड़ता है। और ये यहाँ पे राठौर स्टोन क्रेशर का बोर्ड भी लगा है, तो यहाँ से आपको अब सीधे जाना ये सब करने के बाद मेरे जूते हो गए गीले। सो ये व्यू है, रियल आपको कैमरे में दिखेगा नहीं बट यहाँ से बहुत प्यारा लग रहा है। पीछे का जो सीन है शायद दिख जाए, थोड़ा बहुत दिख रहा होगा। फैमिली के साथ आओ और पिकनिक बनाओ यहाँ पे। अभी हमको सिर्फ आगे ही गाड़ी लगाना है यहाँ पे और फिर पैदल जाना है। लास्ट टाइम जब मैं अभी आया था यहाँ पे, उस टाइम पानी नहीं था, तो एक अंकल मिले थे, उनका खेत यहीं पे है। बताता हूँ मैं इसके, अभी मैं इस वीडियो डाल दूँगा, उनका शॉर्ट सा वीडियो बनाया है मैंने। चलो दूसरा गाड़ी से यही से बताता था। ये लगा पेड़ देना दिख रहा गाड़ी। है? ये पेड़, हाँ ये है कन्हैया को। हाँ ये पेड़ का। हाँ वहाँ जाओ तुम, ये यहाँ से उतरो, वहाँ जाने यहीं से आ जाना, तुम्हारी गाड़ी यहीं से रहेगी। उधर जाने क्या जरूरत। और बहुत प्यारा लग रहा है सीन यहाँ पे, नीचे एकदम खाई। अभी हम नीचे जाएंगे, नीचे का देख लो, यहाँ से नीचे जाएंगे और प्यारा व्यू आएगा वहाँ से नीचे से। तो नीचे से जाके देखते हैं। बहुत ज़्यादा पसीना आ चुका है और नीचे जा रहे हैं अभी तो, और बहुत ज़्यादा निकलेगा भाई, अभी पसीना तो निकल ही रहा है, अभी और निकलेगा, अभी नीचे थोड़ी पहुँचे है। सो यहाँ आओ लेकिन बी केयरफुली यार, क्योंकि अभी गिरते गिरते बचा हूँ मैं नीचे उतरो, अच्छे से उतरो, थोड़े से अच्छे शूज़ पहन के आओ, सैंडल वैंडल तो पहन के मत आओ, स्पोर्टी शूज़ पहन के आओ थोड़े, तो बेटर रहेगा। सो फाइनली वी आर इन कन्हैया कोल वाटरफॉल। पक चुके हैं, ये हमारा फर्स्ट वाटरफॉल है आज का। से अबव है इसकी हाइट। तो गाइस इट्स टाइम टू लीव फॉर दिस वाटरफॉल। अभी हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं, रोड से जस्ट साइड में है, सेकंड हमारा वाटरफॉल है। इसका नाम है प्रकट चमत्कारी हनुमान गुफा मंदिर।
बहुत प्यारी जगह है ये भी, बहुत मतलब वाटरफॉल बहुत प्यारा है। अभी देखते हैं, मैं तो थोड़ा सा बताऊँगा क्योंकि यहाँ पे जो हनुमान जी है वो सायन मुद्रा में है। थक गया हूँ, बहुत ज़्यादा थक गया क्योंकि अभी वहाँ पे नीचे उतरे थे, फिर वापस हम ऊपर चढ़े। नेक्स्ट यहाँ पे याली इस पे भी चढ़ रहे पहाड़ी पे। तो फाइनली दिस इज़ आवर सेकंड डेस्टिनेशन टुडे। तो बहुत प्यारा लग रहा है, मतलब अभी तो बहुत शानदार सीन भी बना है। तो ये 50 फीट ऊंचा है, ये ज़्यादा भी नहीं, 50 फीट से ज़्यादा ऊंचा नहीं है। जो हनुमान जी की मूर्ति है वहाँ पे, ये सायन मुद्रा में है यहाँ पे। तो आप लोगों को याला वाटरफॉल और वाला भी वाटरफॉल बहुत पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ उसको लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। चलो ओके बाय, सबक है, बूम।